हमने आपकी स्पाइन एडजस्ट की है, ठीक हाँ। है। आपको कैसा लगा स्पाइन एडजस्ट हुई? ऐसा लगा जैसे पूरी की पूरी स्पाइन मेरी एडजस्ट हो गई है। पूरी स्पाइन एडजस्ट हुई है। हाँ। तो आपको आराम लगा? हाँ, काफी आराम लगा है मुझे। अच्छा से लगा आपको? काफी अच्छा लग रहा है हाँ, अब तो तुम्हें कोई ऑपरेशन वगैरह कराने की जरूरत नहीं है? नहीं, अब तो नहीं लग रहा है, अब तो लग रहा है कि मैं सही हो कहाँ जाऊंगी। ऑपरेशन बोल रखा आपका? सर गंगाराम में। सर गंगाराम में इनका ऑपरेशन बोल रखा था। और ये काफ़ी मतलब जब आई थी तो चेहरा अजीब गरीब था, और ये काफ़ी रोती भी थी कि मैं कैसे ठीक होंगी कैसे नहीं ठीक होंगी।